राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। बिना सत्संग के विवेक नहीं। आइए एक क्रम बनाते हैं। सत्संग से क्या मिलता है जीवन में? सत्संग से मिलता है विवेक, विवेक से वैराग्य, वैराग्य से अनुराग, और अनुराग से भगवत प्राप्ति। तो एक क्रम है। सत्संग किया, सत्संग से क्या मिला? सत्संग से क्या मिला? विवेक। बिनु सत्संग विवेक न होई, बिनु सत्संग विवेक न होई। राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। सत्संग से क्या मिल रहा है? बिनु सत्संग विवेक न होई। बिनु सत्संग विवेक न होई। राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। होत विवेक मोह भ्रम भागा। होत विवेक मोह भ्रम भागा। तब मम चरण उपज अनुरागा। तब मम चरण उपज अनुरागा। कितना सुंदर जीवन का एक क्रम है। जीवन में सबसे आवश्यक क्या है? सत्संग। सत्संग से क्या होगा? विवेक की प्राप्ति होगी। विवेक क्या है? उचित अनुचित का ज्ञान हो जाना, ये विवेक है। और जब विवेक जीवन में आएगा तो अपने आप वैराग्य हो जाएगा। बिना विवेक के वैराग्य नहीं हो सकता। एक उदाहरण दें आपको। छोटा बच्चा गुब्बारे से खेल रहा था, पिताजी भी थे, गुब्बारा फूट गया, बेटा रोने लगा। पिताजी भी रो रहे हैं क्या? नहीं नहीं, पिताजी तो समझा रहे हैं। गुब्बारा फूटा, प्रश्न उठा, गुब्बारे के फूटने पर बेटा रोया, पिता क्यों नहीं रोया? अरे भाई, बेटा इसलिए रो रहा है कि बेटे को विवेक नहीं है, बेटे को ज्ञान नहीं है। पिता इसलिए समझा रहा है क्योंकि पिता को विवेक है, ज्ञान है कि गुब्बारे का तो स्वभाव ही है फूटना। तो पिता के अंदर विवेक होने से अपने आप वैराग्य आ गया। पिता के अंदर अपने आप वैराग्य आ गया। अरे क्या बेटा तू क्या रोता है गुब्बारे के चक्कर में? अरे फूटना इसका स्वभाव है, फूट गया, फूट जाने दे। पिता नहीं रो रहा है, पिता समझा रहा है क्योंकि पिता को विवेक है। बेटा रोए जा रहा है, अरे गुब्बारा फूट गया, गुब्बारा फूट गया। क्यों रो रहा है? कि उसको विवेक नहीं है। अब विवेक नहीं है तो वैराग्य हो ही नहीं सकता। ये क्रम है। सत्संग से होगा विवेक, और जब विवेक हो जाएगा तो अपने आप वैराग्य हो जाएगा। वैराग्य लेना नहीं पड़ता, अपने आप होता है। हम सोचते हैं हम वैराग्य धारण, अरे क्या धारण करोगे? वैराग्य तो स्वतः जीवन में आता है, कोई देखता है क्या? एक बड़ी क्लिष्ट पंक्ति है मानस जी की, कथाओं में तो प्रायः कम ही उठती हैं ऐसी पंक्तियां, कि उस पंक्ति का आशय मैं आपको बता रहा हूं। रस रस सूख सरित सर पानी, ममता त्याग करहि जिमि ज्ञानी।
ये बड़ी बड़ी आनंददायक पंक्ति है। जो लोग मानस के प्रेमी हैं उनको बड़ा आनंद मिलेगा इस पंक्ति से। भगवान सूर्य की किरणों से तालाब का पानी सूख रहा है, इसी प्रकार ज्ञानी अपनी ममता का त्याग करता है। अब एक निवेदन मैं आपसे कर रहा हूं, तालाब में पानी सूखता है, बोलो भाई सूखता है? हाँ सूखता है। देखा आपने? देखा तो नहीं। सूखता है? हाँ। कैसे पता? बोले कल इतना था आज इतना हो गया। तालाब का पानी इतने से इतना हो गया, आपने देखा? दिखता नहीं है। सूखता है पर दिखता नहीं है। इसी प्रकार जो ममता का त्याग हम करते हैं ना, वो हो जाती है, दिखती नहीं है। तो दिखती नहीं है। और जो कोई कहे अरे आज से तो हम घर परिवार सब त्याग देंगे, समझो जीवन में नहीं त्यागेगा। कोई कहे आज से हम सब छोड़ देंगे, कभी नहीं छोड़ेगा। भैया ये कहने का विषय नहीं है। तालाब का पानी सूखता है, दिखाई देता है। सूर्य उदय हुआ, सूर्य की किरणों से पानी सूख गया। इसी प्रकार जीवन में ज्ञान आया, विवेक आया, ममता का जल सूख गया। दिखता नहीं है, अपने आप होता है। तो मैं निवेदन ये कर रहा था कि सत्संग से जब विवेक होगा तो विवेक से वैराग्य अपने आप हो जाएगा, उसके लिए कहीं जाना नहीं पड़ेगा। अगर विवेक आया जीवन में तो वैराग्य स्वतः है, हो जाएगा। अरे आपको अगर पता चल जाए कि आप, हमको अगर पता चल जाए एक हंस का बच्चा कौवे में मिल गया, छोटा बच्चा था, कीचड़ में कूद गया, वो भी काला हो गया, तो अपने को कौवा समझने लगा। अब वो कब तक कौवा मानेगा अपने को? जब तक ज्ञान नहीं होगा, जब तक विवेक नहीं होगा। और कोई हंस के वंश का आकर के और एक लोटा पानी डाले, अरे कहे कहां तू इन कौवे के साथ में खड़ा है, देख ये देख तू गोरा है, ये काला नहीं है। और एक लोटा पानी डाल के कहे छोड़ इनका साथ, अरे मैं सफेद हूं, मैं हंस हूं, मैं कौवा नहीं हूं, चल भाई मैं तेरे साथ चलता हूं। जब जीवन में विवेक आ जाता है तो वैराग्य अपने आप हो जाता है। नहीं तो कहते रहें हमको वैराग्य लेना है, वैराग्य लेना है, जीवन में वैराग्य नहीं आएगा। वैराग्य तब आएगा जब विवेक होगा। विवेक कब होगा? सत्संग से। बिनु सत्संग विवेक न होई, होत विवेक मोह भ्रम भागा। और जब सत्संग से विवेक, विवेक से वैराग्य, और जब आ जाएगा जीवन में वैराग्य तो अपने आप हो जाएगा भगवान के चरणों में अनुराग। अक्रम देखिए, और जब हो जाएगा भगवान के चरणों में अनुराग तो मिलहि न रघुपति बिनु अनुरागा। मिलहि न रघुपति बिनु अनुरागा।